एक ऐसा वजीफ़ा का जिसके पढ़ने से आप मुजजा ही देखेंगे कि किस तरह अल्लाह पाक वाद उला शरीक हज़रत महम्मद मुस्तफ़ा सल्ह वसलम ख़ातमनबी जीन के तफ़े तो आपके रज़ में इजाफ़ा करते हैं गैब से भी ऐसा रिज़ अता होगा जो कभी भी ख़त्म नहीं होगा उम्मीद करता हूँ इन शाला आपको आज का पहले कि तरह ये भी वजीफ़ा पसंद आएगा लाइक करें शेयर करें बहुत शुक्रिया ज़िंदगी में दो नसीहतों पर अमल करना हमेशा के लिए कामयाब हो जाओगे मेरे तमाम बहन भाइयों जिंदगी में दो नसीहतों पर अमल करना हमेशा के लिए कामयाब हो जाओगे नमाज मत छोड़ना ज़िंदगी की सारी बरकतें इसी में हैं नंबर दो अपनी नज़र की हिफाजत करना क्योंकि गुनाह की बुनियाद यहीं से शुरू होती है इंसान चेहरा तो साफ रखता है जिस पर लोगों की नजर होती है मगर दिल को साफ नहीं रखता जिस पर अल्लाह की नजर होती है आपके घर में दौलत की बरकत नाजर फरमा देंगे और अगर आपको पैसों की बहुत ज्यादा जरूरत होगी दौलत की जरूरत होगी तो आपकी हर तरह की जरूरत पूरी हो जाएगी ज्यादा कसरत का ऐसा जहन बन चुका है आज के मौजूदा हालात में आलात ने ऐसा जहन बना दिया कि उन्हें मजबूर कर दिया कि वो ज्यादा से ज्यादा माल और दौलत जमा करने की फिक्र में लगे हुए हैं। सुबह उठने के बाद से लेकर रात को बिस्तर पर जाने तक उन्हें हर नम यही परेशानी रहती है कि किस तरह ज्यादा से ज़्यादा पैसा हाथों में आ जाए अपने लिए सहूलियात फराम हो जाए बैंक बैलेंस हो जाए अच्छे अच्छे मकान बन जाएं, जायदादें खरीद लें यानी कि दुनियावी आराम के लिए हर तरह के वसाइल उसके हाथों में आ जाए तो जो शख्स जिस पोजिशन में हो उसकी ख्वाहिश होती है कि उससे बेहतर हो जाए उसकी कोशिश होती है कि उससे ज़्यादा और मिल जाए इंसान हलाल और हराम को भूल जाता है वो सोचता है बस पैसा आता रहे जैसे मर्जी आता रहे और जो बंदा अस्तगफार को लाजम पकड़ लेता है यानी अल्लाह से अल्लाह वादहु ला शरीक से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता है हर वक्त गर गराता है भटका हुआ है इंसान तो वैसे भी इंसान भटका हुआ है लेकिन जो बंदा अपने वाद उला शरीक अल्लाह से माफ़ी मांगता है हर वक्त गुनाहों की माफ़ी मांगता है हर वक्त परेशान रहता है कि या अल्लाह हमें माफ़ कर दे या अल्लाह हमारे लिए आसानियाँ पैदा कर या अल्लाह नेक बना नेकी फैलाने की तोहफी का ताफरमा और जो बंदा को लाजम पकड़ लेता है तो अल्लाह उसके लिए तंगी और मुश्किल से निकलने और रिहाई पाने का रास्ता बना देता है सुबह अल्लाह तो और उसकी हर फिक्र और हर परेशानी को दूर करके कुशादगी और इत्मीनान फरमा देता है और उसको ऐसे तरीक़ों से ऐसे तरीक़ों से ऐसी गैबी खजानों से रिज अता फरमाता है उसके ख्याल में भी नहीं होता जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम अपने राज़े को भूल गए हैं और रोज़ी देने वाले को भूल गए हैं और ख़ुद ब खुद रिज्क हासिल करने के पीछे लग गए हैं अमल बताते जा रहे हैं उसे देख लीजिएगा अब जो मैं अमल आपको बता रहा हूँ इन शह तल्ला तबारकवा तब आपकी सब परेशानियाँ ख़त्म कर देगा आपके घरों में बरकतें होंगी रिस्क में बरकत होगी औलाद में बरकत होगी बस आपने साफ नीयत के साथ बगैर किसी शक के बग़ैर किसी ही रजत के किसी भी किस्म का कोई दिमाग में शक नहीं आना चाहिए अगर कामयाबी चाहते हो और जैसा कि आप जानते हैं कि अल्लाह के बहुत सारे

अमल करें तो फौरन ये इसमें मुबारक इस तरह पढ़ना है कि अपनी आंखें बंद कर लें और इक्कीस मरतबा शुरू में आपने द्रुद शरीफ पढ़ना है और आखिर में भी आपने इक्कीस मरतबा या बात तो पढ़ना है या तो या तो इक्कीस बार ये इसमें मुबारक पढ़ने के बाद अपने ऊपर और जहाँ बैठे हैं उसके चारों तरफ फूक मार दें इन रोजाना अमल करना है आपने इन आप देखेंगे कि आपके रिस्क में इजाफा होगा आपकी गैबी मदद होगी आपकी परेशानियां ख़त्म होगी लोग आपकी तरफ रजू करेंगे जो आपसे दूर हो गए थे दोस्त रिश्तेदार वो भी आपसे प्यार करेंगे सब कुछ आपके पास आने वाला है बस अल्लाह पे ईमान हो अल्लाह वादुल्ला शरीक है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ल व ख़ातमन्नबी जी है बख्श का जरिया करवाना है तो आप अल्लाह और उसके रसूल पर दरुद शरीफ भेजें क्योंकि अल्लाह भी रसूल अलैहि वसल्लम पर दरुद शरीफ भेजता है इसलिए हमें भी चाहिए तमाम मोमिन को चाहिए तमाम मुसलमान को चाहिए कि वो अल्लाह के रसूल पर द्रुद सलाम भेजें अल्लाह के इसमें मुबारकों के नाम से वजीफा करें जैसे कि ये मैंने या बासितों का बताया है, आप इसके ऊपर भी अमल करें इसका वजीफा करें फिर देखें आपकी आसानियाँ ही आसानियाँ होंगी जिंदगी में आसानी मुश्किल ख़त्म खानदान में आसानी रिश्तेदारों में आसानी अल्लाह पाक आपके लिए हर मकाम पर हर जगह इज्जत होगी जॉब वाले तो वहां पे इज्जत होगी कामयाबियां मिलेंगी रिस्क में इजाफा होगा तरक्की होगी बस साफ नीयत के साथ आपने अल्लाह से मांगना है और कहीं नहीं अल्लाह को वास्ता देना अपने प्यारे महबूब और उसकी आल का इन शब को परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी या बार ताला दुआ कर हाथ उठाए मेरे बहन भाइयों या बार ताला मांगना नहीं आता बिन मांगे अताफ़रमा बारीला रिस्क में इजाफा कर बरे बीमारों को शफा याबी अताफरमा बेरोज़गारों को रोज़गार दे बे ओलादों को नेक उल... साले ओलाद दे और बारीला अपनी ज़ात के इलावा किसी का न कर, कर मांगना नहीं आता बिन मांगे आता फरमा गलती हो गई हो तो माफ कर इंटरटेनमेंट फाइव यूट्यूब चैनल फिर साजिद शाह की जानब से देखने के लिए शुक्रिया असल शेयर करें जारी है